بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم مشاطہ اور بی بی آسیہ پر نظر عنایت ایمان لانے والا درد بھرا واقعہ جاننے کے لیے اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ فرعون کے محل میں ایک عورت مشاطہ تھی جو اس کی بیوی اور بیٹیوں کے بال سنوارتی تھی، گویا وہ ہیئر ڈریسر تھی۔ وہ ایک دن اس کی بیٹی کے بالوں میں کنگھی کر رہی تھی کہ اس کی کنگھی نیچے جا گری۔ اس نے اٹھاتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کے پروردگار کا نام لیا۔ جب اس نے اللہ رب العزت کا نام لیا تو فرعون کی بیٹی حیران ہو کر کہنے لگی، تو موسیٰ کو مانتی ہے؟ جب بات کھل گئی تو وہ جھوٹ کیسے بول سکتی تھی، لہٰذا اس نے کہہ دیا کہ ہاں مانتی ہوں۔ وہ کہنے لگی، میں ابھی تیرا بندوبست کرواتی ہوں۔ چنانچہ وہ بھاگ کر گئی اور اپنے باپ فرعون سے کہا کہ تیرے محل میں کام کرنے والی عورت جس کی کوئی حیثیت ہی نہیں، وہ موسیٰ علیہ السلام کو نبی مان چکی ہے، اب آپ کی خدائی کا دعویٰ کیسا ہے؟ فرعون کو بڑا غصہ آیا، چنانچہ وہ کہنے لگا، میں ابھی اس کو ٹھیک کرتا ہوں۔ چنانچہ اس نے دربار لگایا اور اس عورت کو بلوا کر کہا کہ تم اپنی بات سے رجوع کر لو ورنہ ہم تمہیں قتل کر دیں گے۔ وہ کہنے لگی، فقضی ما انت قاض، اب تو جو کچھ کر سکتا ہے کر لے۔ فرعون کو پتہ تھا کہ اس کی ایک دودھ پیتی بیٹی بھی ہے، چنانچہ اس نے اس عورت کو چومیخہ کروایا، یعنی اسے زمین پر لٹا کر اس کے ہاتھ زمین پر رکھ دیے اور ہاتھ کے اندر سے ایک کیل زمین پر گاڑ دیے گئے۔ اس طرح دونوں ہاتھوں میں بھی کیل گاڑ دیے گئے اور دونوں پاؤں میں بھی، وہ ہل بھی نہیں سکتی تھی۔ فرعون نے کہا، اب بتا۔ وہ کہنے لگی، میں اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ فرعون کہنے لگا، اچھا اس کی بیٹی کو بلواؤ۔ چنانچہ وہ چھوٹی سی معصوم بچی لائی گئی اور اسے اس عورت کے سینے پر لٹا دیا گیا۔ جب بچی ماں کے سینے پر لیٹی تو اس نے دودھ پینا شروع کر دیا۔ اس حالت میں اس کو کہا گیا کہ اگر تم اس بات کو نہیں مانو گی تو ہم اس بچی کو اسی حالت میں ذبح کر دیں گے۔ اب بتائیں کہ ماں کو اولاد سے کتنی محبت ہوتی ہے، اور جس ماں کے سینے پر اس کی چھوٹی سی معصوم بچی دودھ پی رہی ہو اور اسے ایسی دھمکی ملے تو اس کے دل پر کیا گزرے گی؟ مگر وہ کہنے لگی کہ میں اس بات سے پیچھے نہیں ہٹ سکتی۔ چنانچہ اس کی بیٹی کو اسی حالت میں گردن کاٹ کر شہید کر دیا گیا اور اس کا خون ماں کے سینے پر گرا۔ اللہ اکبر، اس کے ماں کے دل پر کیا بیتی ہوگی، مگر اس نے اللہ کے لیے یہ قربانی دے دی۔ جب انہوں نے دیکھا کہ اب بھی نہیں مانی تو اس نے بچھو منگوائے۔ اس زمانے میں دشمن کو سزا دینے کے لیے شیروں، بچھوں اور سانپوں کو پالا جاتا تھا۔ جب بچھو لائے گئے تو اس کے جسم سے کپڑے ہٹا کر بچھو چھوڑ دیے گئے۔ اب زہریلے بچھو نے اسے کاٹنا شروع کر دیا۔ ذرا سوچیں کہ اگر شہد کی مکھی کاٹ لے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے، اگر چھوٹا سا بچھو کاٹے تو کتنا درد ہوتا ہے، اور اگر بڑے بڑے پلے ہوئے زہریلے بچھو کاٹیں تو پھر کیا بنے گا۔ وہ بیچاری تڑپتی رہی، بچھو نے اسے اس قدر کاٹا کہ اسے اسی جگہ پر بالآخر موت آ گئی۔ فرعون جب یہ کام کر چکا تو وہ بہت خوش ہوا۔ اس کے بعد وہ اپنے گھر آیا، اس نے آ کر اپنی بیوی سے کہا، دیکھا یہ عورت مجھے نہیں مانتی تھی، میں نے اسے کتنی عبرتناک سزا دی۔ اللہ کی شان کے فرعون کی زوجہ حضرت آسیہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لا چکی تھی، چنانچہ اس نے کہا کہ تو بڑا بدبخت اور ظالم ہے کہ تو نے معصوم بچی کو بھی مروا دیا اور اس کی ماں کو بھی قتل کروا دیا۔
तुझे जरा भी दुख और एहसास नहीं हुआ। जब इसने लानत मलामत की तो वो कहने लगा, क्यों, क्या तू भी मूसा अलैहिस्सलाम को मानती है? ईमान बड़ी अजीब नेमत होती है, ये फिर छुपाया नहीं जा सकता। वो कहने लगी, हाँ मैं भी इस पर ईमान ला चुकी हूँ। इसने मुताज्जब होकर फिर पूछा, तू मेरी बीवी होकर मूसा पर ईमान ले आई? उन्होंने कहा, हाँ मैं ईमान ले आई हूँ। उसने कहा, मैं तुझे भी सख्त सज़ा दिलवाऊँगा। वो कहने लगी, जो मर्जी कर, मैं नहीं घबराऊँगी। अब फिरौन दोबारा गुस्से में भरा हुआ वापस आया और दरबार दोबारा लगाया। वो गुस्से में आकर कहने लगा कि देखो, एक औरत का हमने ये हशर किया, अब एक और है जिसमें मैंने लाखों औरतों में से चुना, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा खूबसूरत थी और मैंने इससे इतनी मोहब्बत की कि इसे अपनी बीवी और मलका बनाया। इसकी खिदमत के लिए हर वक्त सैकड़ों लड़कियां तैयार रहती हैं। इसके काम आंख के इशारे पर होते हैं और वो कहती है कि मैं मूसा पर ईमान ले आई हूँ, इसे बुलाओ। अब पुलिस वाले भी हैरान हुए कि अब तक तो मलका का इतना अदब व एहतराम था और अब फिरौन हुक्म दे रहा है कि इसे गिरफ्तार करके लाओ। बहरहाल इसे पकड़ कर लाया गया। फिरौन ने इसे कहा, आसिया, अगर तूने मेरी बात ना मानी तो मैं तुझे सब के सामने रुसवा कर दूंगा। वो कहने लगी, नहीं, मैंने जो बात कर दी है मैं इस पर पक्की हूँ। इसने कहा, देखो मैं आपको आखिरी चांस देता हूँ, इस वक्त तक तो मलका है और तेरी इज्जत है, मैं तुझे इतना जलील करूँगा कि किसी न किसी को इतना जलील नहीं किया होगा। इसने कहा, अब नहीं हो सकता, मैं अपनी बात पर पक्की हूँ। चुनाचा उसने गुस्से में आकर अपने दरबारियों को हुक्म दिया कि इसके जिस्म से लिबास उतारा जाए। अब बताएं कि अगर मर्द को मर्द के मजमे में कहें कि तेरा लिबास उतार देंगे तो मर्द को इतनी शर्म आती है कि दिल चाहता है कि ज़मीन फटती और मैं इससे पहले अंदर उतर जाता। जब मर्द को मजमे में बेसत्तर होना इतना बुरा लगता है तो औरत तो फिर और भी हया वाली होती है। लेकिन हजरत आसिया ने कहा कि तू जो कुछ भी कर ले, मैं हक बात पर से पीछे नहीं हटूंगी। चुनाचा इनके जिस्म से लिबास उतारा गया। इस हालत में इनसे फिर पूछा गया कि अब मानती हो? उसने कहा कि मैं नहीं मानती। फिरौन ने यह सुनकर हुक्म दे दिया कि इसको भी चोमेखा लिटा दो। चुनाचा जब इसको ज़मीन पर लिटाने लगे, फिरौन कहने लगा कि इसे ऐसे लिटाओ कि इसका चेहरा महल की तरफ रहे, ताकि इसको एहसास रहे कि अब मैं कभी इस महल में दाखिल नहीं हो सकूंगी। भला आखिर फिरौन के हुक्म के मुताबिक इसका चेहरा महल की तरफ करके लिटा दिया गया। बादशाह ने फिर पूछा, अब मानती हो? वो कहने लगी, नहीं मानती। इसने आदमियों को बुलाया और कहा कि जिंदा हालत में इसके जिस्म के ऊपर से खाल उतारी जाए। इस ज़माने में प्लेट के साथ बहुत बारीक से ऊपर की खाल उतार दी जाती थी। चुनाचा इसकी खाल उतार दी गई। अल्लाह की शान देखें कि पूरे बदन की खाल उतारने तक वो जिंदा रही। लेकिन जब खाल उतर जाए तो इस जगह पर हवा भी लगे तो दर्द होता है। लिहाजा ज़रा सोचें कि इसके जिस्म को कितनी तकलीफ़ हो रही होगी। वो मछली की तरह तड़प रही थी। फिरौन ने कहा, अब बताओ, अब ना तू तुझे महल मिल सकता है और ना मैं मिल सकता हूँ। ये नेमतें तुमसे छीन ली गई हैं, क्या अब मानती हो? उसने कहा, मैं हरगिज़ नहीं मानती। फिरौन को गुस्सा था, लिहाजा इसने मिर्चे लाने का हुक्म दे दिया। किताबों में लिखा है कि पीसी हुई मिर्चें मंगवा कर इसके जिस्म पर डाली गई।
जब मिर्चें डाली गई तो उसने और भी ज़्यादा तड़पना शुरू कर दिया। बाला आखिर इस तड़पने की हालत में इसने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी, रब्बी बनी ली इंदका बैतन फिल जन्ना, ऐ रब बना मेरे वास्ते अपने पास एक घर बहिश्त में। बीबी आसिया ने दुआ में कहा, ऐ अल्लाह इस फिरौन ने मुझे अपने घर से धक्का दे दिया है और कहा है कि अब तू इस महल में दाखिल नहीं हो सकती। ऐ अल्लाह मुझे ये महल नहीं चाहिए, ऐ परवरदिगार मुझे जन्नत में अपने कुर्ब में एक मकान अता फरमा दीजिए। ये दुआ मांगने के बाद बीबी आसिया शहीद हो गई। अब अल्लाह ताला की कदरदानी देखिए कि नबी अलैहिस्सलाम जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम के साथ मेराज के लिए तशरीफ़ ले जा रहे थे, एक वादी में से गुज़रे तो बड़ी खुशबू आई। नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा, जिब्राइल ये खुशबू कैसी है? उन्होंने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के नबी इस जगह पर एक औरत की कब्र है जो फिरौन की बीवी और बेटियों के बालों को ठीक किया करती थी, इसकी कब्र को अल्लाह ने जन्नत का बाग बना दिया और अब इसकी खुशबू से पूरी वादी को महकाया हुआ है। अल्लाहु अकबर। इसकी कब्र की खुशबू नबी अलैहिस्सलाम ने सूंघी। बीबी आसिया के साथ अल्लाह ताला की कदरदानी का क्या मामला हुआ? उन्होंने ये दुआ मांगी थी, रब्बी बनी ली इंदक बैतन फिल जन्नह, अल्लाह ताला ने इसकी ऐसी कदरदानी फरमाई कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली जोजा मुतरमा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा फौत होने लगी तो नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, खदीजा अगर तुम फौत हो गई तो फिर जन्नत में जाओगी, तुम वहाँ मेरी बीवियों को सलाम दे देना। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ये सुनकर बड़ी हैरान हुई और पूछने लगी, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं दुनिया में आपकी पहली बीवी हूँ, वो बीवियाँ कौन हैं जिनको सलाम देने के लिए आपने यूं फरमाया? नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि फिरौन की बीवी आसिया बिनत मज़हम और ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा बीबी मरियम जन्नत में पहुँच चुकी हैं, अल्लाह ने इन्हें जन्नत में मेरी बीवियाँ बना दिया है। अल्लाह की कदरदानी देखिए कि बीवी आसिया ने अल्लाह ताला से मकान मांगा था, अल्लाह ताला ने इनको घर दे ही दिया, साथ घर वाला भी अता फरमा दिया और घर वाला भी ऐसा दिया जो इसका अपना महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था। सुभान अल्लाह। फिरौन ने अपने घर से निकाला था, अल्लाह ताला ने इन्हें न सिर्फ अपने कुर्ब में जगह दी बल्कि फिरौन बे ईमान के बजाय अल्लाह ने इनको अपने महबूब सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन की बीवी बना दिया। तो मालूम हुआ कि जब भी कोई बंदा अल्लाह के लिए कुर्बानी देता है तो अल्लाह ताला कदरदान है और वो इसकी उम्मीदों से बढ़कर इसकी कदरदानी फरमाते हैं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकुमुल्लाह खैरा।